अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार यखनी चने पुलाव की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आप भी यखनी चने पुलाव की रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। इतनी जायकेदार कि आप खाने से हाथों को रोक नहीं पाएंगे। स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ बताऊंगी, तो चलें शुरू करते हैं। ये मैंने आधा किलो चने भिगो लिए हैं, 4 से 5 घंटे मैंने भिगो लिया है इसको। आपने इसको ओवरनाइट नहीं छोड़ना, गर्मी है तो फिर चनों से स्मेल आने लग जाती है। आपने ओवरनाइट नहीं छोड़िएगा, 4 से 5 घंटे काफ़ी हैं। थोड़ी सी इमली लें और साथ में मैंने एक प्याज लिया, लहसुन के जवे लिए हैं और साथ में आपने साबुत खुश्क धनिया ले लिया है। इसकी एक पोटली सी बना लें, क्योंकि यखनी पुलाव है तो ये पोटली तो लाजमी बनेगी। तो चलें अब जल्दी से चनों को बॉईल कर लेते हैं। आधा किलो चने हैं, इसमें मैं पानी इतना डालूंगी जितनी मुझे यखनी चाहिए। चावल ज़्यादा है उस हिसाब से मैं पानी ज़्यादा डालूंगी, आप भी पानी ज़्यादा डालिएगा, कम पानी नहीं रखिएगा क्योंकि हम इसकी यखनी बना रहे हैं। और ये आपने इसको ऊपर से ऑयल से घी से ग्रीस ज़रूर करना है ताकि जो पानी है वो बाहर बिल्कुल भी नहीं आएगा, आपका कुकर ख़राब नहीं होगा। ये ट्रिक नहीं भूलिएगा, जब भी आप कोई दाल बनाने लगो, कुछ भी बनाने लगो, तो ये ट्रिक ज़रूर फॉलो करना, आपके बहुत काम आएगी। 2 चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया, इसको मैंने वेट लगा दिया है। 12 मिनट वेट लगाऊंगी, आप अपने इलाकों और शहरों के हिसाब से लगाइएगा। नेक्स्ट मैंने 1 कप ऑयल लिया है, उसमें मैंने बड़े साइज़ के 2 प्याज स्लाइस में कट करके डाले। अगर आपके पास छोटे हों तो फिर आप 4 भी ले सकते हो। इसका कलर चेंज करेंगे, ब्राउन सा इसका कलर करेंगे प्याज का। देखिए कितना ज़बरदस्त इसका कलर हो चुका है। थोड़ा सा पानी इसलिए डालना है कि जब बाकी मसाले डालें वो जले नहीं। थोड़ा सा पानी डालिएगा, ज़्यादा नहीं डालिएगा। ऊपर से मैंने कोई कवर नहीं किया। इसमें अब दोबारा से इमली डालें और साथ में आपने स्लाइस में कट किए हुए लेमन डाल देने हैं। अब अदरक लहसुन का मैंने इसमें पेस्ट शामिल किया, 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें। इसकी बहुत अच्छे से बुनाई करेंगे, बुनाई में कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करेंगे और हमारा प्याज इधर इतना सॉफ्ट हो जाएगा, गल जाएगा, ना आपको इसमें पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी। अब मैंने इसमें 4 सब्ज़ मिर्च चॉप करके डाल ली हैं और साथ में ये खड़े मसाले ज़रूर डालें, ये स्किप नहीं करने हैं। ये फर्स्ट में नहीं डालिएगा, जैसे मैं बता रही हूँ आप भी वैसे ही बनाइएगा। ये गरम मसाले तो सभी घरों में होते हैं, आपने ये वाले गरम मसाले ज़रूर डालने हैं। अब 3 से 4 टमाटर डाल दें और चलें अब इसकी बहुत अच्छे से बुनाई करेंगे। और जल्दी से मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें और साथ में मुझे यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब कर देंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, खुशी होती है। 1 चम्मच मैंने अभी नमक डाला और साथ में 1 चम्मच चिली फ्लेक्स डाली है। ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालिएगा, आप अपने चावलों के हिसाब से नमक मिर्च डालिएगा। ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाइएगा, पुलाव स्पाइसी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मैंने इसको 12 मिनट वेट लगाया, आप अपने इलाकों के हिसाब से लगाइएगा। और अभी मैं दिखाती हूँ कि हमारे चने कितने अच्छे से गल गए, 100% गले हुए। हाथ लगाओ तो देखिए कितने ज़बरदस्त गले हैं और कुकर भी बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ। और देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी यखनी भी रेडी हो गई है। इधर मैंने दरदरा सा कूट के खुश्क धनिया पाउडर डाला है और 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर डाला है। मैंने ज़्यादा मसाले नहीं डाले क्योंकि पुलाव की एक अपनी खुशबू होती है, एक अपना जायका होता है। ये नहीं कि हम मसाले डालते जाएं तो तब भी ये मज़े का बनेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। मसाले की बहुत अच्छी सी बुनाई हो गई है। तो अब आप चने डाल के इसको बहुत अच्छे से 10 से 15 मिनट बुनाई करिएगा, बुनाई में कंजूसी नहीं करिएगा। तो अब आप इसमें यखनी डाल दें। मैंने जितने चावल लिया उसी हिसाब से मैंने इसमें यखनी डाली है। आप जितने चावल ले रहे हो उसी हिसाब से डालिएगा। पानी पकना शुरू हो जाए तो हम इसमें चावल डालेंगे। उतनी देर आप मुझे जल्दी से ये भी बता दो, आप मुझे किन किन मुल्कों और किन किन शहरों से देख रहे हो। मुझे बहुत खुशी होती है जब आपके फेसबुक और यूट्यूब पर खूबसूरत से कमेंट पढ़ती हूँ। आप सबका खूबसूरत कमेंट करने का बहुत बहुत शुक्रिया और आप सबके लिए भी दिल से दुआ है मेरी। आप भी हमेशा खुश रहिए और हमेशा मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए। इस स्टेज पे आके आप नमक चेक कर सकते हो, इसमें नमक कम था, मैंने 2 चम्मच नमक और डाल दिया है। तो आप इसको ऊपर से कवर कर देंगे और फिर आपको दिखाते हैं। आप इसको ऊपर से कवर कर दें और देख लें जी कितने ज़बरदस्त हमारे चावल रेडी हो रहे हैं। खिले खिले चावल हैं, आप दम पे आने लगे हैं। तो इधर आपने दोबारा से टमाटर डाल लें, लेमन डाल लें, सब्ज़ मिर्च डाल लें, सब्ज़ धनिया डाल लें, पुदीना डाल लें, जो जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हो। लेकिन मैंने इसके ऊपर कोई टावल कोई पौना नहीं दिया, मुझे उसकी स्मेल आती है। तो मैंने ऐसे इसको 8 से 10 मिनट दम दिया है। वो पौने वगैरह इसमें ऊपर नहीं रखती, मुझे वो अच्छे नहीं लगते। आप रख सकते हो, कोई इशू नहीं, जैसे आपको इजी लगे आप कर सकते हो। आइडिया मैंने दे दिया है, बाकी आपका काम है अपने किस तरह बनाने हैं, किस तरह पकाने हैं। तो जैसे मुहर्रम है तो आपने ये चावल तकसीम करने हो तो ये चावल ज़रूर बनाइएगा और सबसे दाद लीजिएगा और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस कर लो ताकि कोई भी न्यू वीडियो आपसे मिस ना हो।